हेलो दोस्तों, मैं शिव वर्मा और आज हम एसी में एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे कि हमारा एयर कंडीशनर आवाज़ क्यों करता है। वाई एयर कंडीशनर मेकिंग नॉइसेस। तो पहला रीज़न है कि रेफ्रिजरेंट लीक के कारण आवाज़ कर रहा होगा। दूसरा है कि जब आप एसी ऑन करते हैं तो खिट की आवाज़ आती है जो हमारे रिले प्रॉब्लम को बताता है। तीसरा है कि ब्लोअर या मोटर गुर्राहट की तरह आवाज़ कर रहा होगा। चौथा है कि कंप्रेसर या फैन आवाज़ कर रहा होगा। जब हमारा फैन चलता है तो कोई चीज़ में सटता है तो जिस तरह की आवाज़ आती है उस तरह से कंप्रेसर या फैन आवाज़ कर रहा होगा। सॉल्यूशन है कि रीले चेंज कर लेना है, रेफ्रिजरेंट लीक को ठीक कर लेना है। कंप्रेसर या फिर मोटर ब्लोअर आवाज़ अगर कर रहा है तो उसको सफाई करके देख लेनी है, नहीं तो आपको एसी मैकेनिक को दिखाना होगा। कंप्रेसर में ऑयल कम हो जाने से या ठंडा हो जाने से कंप्रेसर आवाज़ करता है। कंप्रेसर में गर्म ऑयल डाल दें जिससे कंप्रेसर आवाज़ करना बंद हो जाएगा।